इस वीडियो में आज हम करने वाले हैं ओनली SMG चैलेंज इन क्लैश स्क्वाड रैंक। ओनली SMG चैलेंज गाइस, पहला राउंड 5th से। अरे सारा सामान कहाँ गया? ओ भाई, ये क्या स्कैम है गाइस? ओ गाइस, इतनी देर में गाइस मुझे लग रहा है कि मैं कंटेनर से पार होके आया हूँ। गाइस आप बंदों के मुंह पे आके मारना पड़ेगा, सिर्फ फिस्ट का यूज कर सकता हूँ मैं पहले चैलेंज में। बार बार क्या आता है भाई, कोई मुंह पे तो आओ। बहुत हार्ड, उनका भी एक डाउन। अब यार बच गया। अरे इसको पड़ा था गाइस, आया था डैमेज। भाई तुमको पूरा मारना जरूरी होता है क्या? मारो भाई नूब। अच्छा बंदा ही नहीं है। ओ ब्रॉन्ज 1 पे भी है एक बंदा। सारे 2-2 के पास एक ब्रॉन्ज 1 का है। इसको करारा वाला हेड दिया, मार दो। अरे वो एलिमिनेट ही हो गया। लॉल गाइस, लॉल। तो यू गाइस अब हम ले पाएंगे SMG। तो सॉम्सन लेंगे और एक ग्लू वॉल। गाइस हमारे लिए काफी है। ऊपर था गाइस। यार मुझे अभी तक एक भी किल नहीं मिला। ये बहुत ही ज्यादा गलत बात है गाइस, बहुत ज्यादा। रॉकी भाई कौन है? रॉकी भाई, ये रहा रॉकी भाई। वैम्पायर के कपड़ा पहन के भाग रहे हैं रॉकी भाई।
आजा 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 जल्दी आ। इतनी नाइंसाफी भाई, कोई तो किल लेने दो मुझे। MP40 किसी ने छोड़ी है? नहीं छोड़ी यार। भाई मैं भी जा रहा हूँ, मुझे भी किल चाहिए गाइस। अबे नहीं, मार दे। अरे मुझे तो बचाओ कोई। अरे भाई मुझे तो बचाओ कोई। अरे ये क्या है? फाड़ दी मेरी, बहुत डैमेज है गाइस, बहुत ज्यादा डैमेज है, वो मरा नहीं। अरे बचा लो मुझे कोई यार, राउंड जीत गया, मुझे कोई किल नहीं मिला। सो यो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। और हाँ, अगर आपको मुझ पे दया आई हो कि मैंने एक भी किल नहीं करने दिया मेरे टीममेट्स ने, तो यार #इंसाफ कमेंट बॉक्स में चला देना। बाय बाय।